हेलो दोस्तों। आज हमारे पास गाड़ी है मारुति सुजुकी बलेनो। 2016 का ये मॉडल है और सिग्मा वेरिएंट है, जो कि 1,86,000 किलोमीटर चल चुकी है। अब इसका क्लच डाउन हो चुका है और साथ ही साथ इसके सस्पेंशन भी बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहे हैं। तो अब हम करेंगे इसका क्लच का पूरा काम और साथ ही साथ सस्पेंशन का भी पूरा काम। और इसके ब्रेक भी डाउन है, जिसमें कि इसमें ब्रेक पैडल डलेंगे, सर्विसिंग होगी गाड़ी की और साथ ही साथ इसमें लेथ वर्क भी होगा डिस्क राउटर का। और गाड़ी को चलाने में थोड़ी मिसिंग महसूस हो रही है, गाड़ी मिसफायर कर रही है, जो कि इसके प्लग डैमेज है। और साथ ही साथ इसकी एक कोयल भी ख़राब है, तो कोयल का इसका पूरा सेट ही आता है, पूरा सेट चेंज होगा और प्लग भी इसके चेंज होंगे। थैंक यू।